अगर आप भी अपनी नेक को बार बार क्रैक करते हो तो इसको बंद कीजिए। नेक को क्रैक करने से आपको टेम्परेरी रिलीफ तो मिल जाता है, बट रूट कोज ठीक नहीं होता। नेक को क्रैक करने से आपके जॉइंट अनस्टेबल हो सकते हैं, आपके लिगामेंट्स ओवरस्ट्रेच हो सकते हैं, कभी कभी आपको ओवरस्ट्रेच होने की वजह से डिजीनेस भी हो सकती है। तो इसके लिए आप 3 एक्सरसाइज करो। फर्स्ट एक्सरसाइज आपकी चिन तक, आपने अपनी चिन को बिल्कुल बैकवर्ड लेके जाना है और यहाँ पे आपने डबल चिन बना लेनी है। दूसरी एक्सरसाइज में अपने शोल्डर को रोटेट कीजिए फुल्ली जितना आप कर सकते हो, देन फॉरवर्ड। तीसरी एक्सरसाइज में अपने हेड को यहाँ से पकड़िए और राइट ईयर को राइट शोल्डर की तरफ लगाइए, देन ऑपोजिट साइड। तो नेक क्रैकिंग को अपनी हैबिट ना बनाएं और अपने रूट कोज पे काम करें।